हेलो फ्रेंड्स, आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मौसम तब्दील होते ही तकरीबन हर शख्स नज़ला, खांसी, गले में बलगम जमना, दिमाग से जुकाम का गिरना, सीने की जकड़न, सर दर्द और बुखार जैसी तकलीफ में मुब्तला हो जाता है। अगर इन इमराज का इलाज एलोपैथी अद्वियात से किया जाए, जिसको अंग्रेजी इलाज भी कहते हैं, इन अद्वियात से आराम तो फौरी मिलता है, लेकिन नज़ला जुकाम का मर्ज मजीद खराब हो जाता है। आज की वीडियो में आपको दो बहुत ही आसान और घरेलू इलाज बताऊंगी, जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह फौरी आराम मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। ऐसा करने से मेरी हर नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। मेरा पहला इलाज जो बहुत ही आसान और कारआमद है, करना आपने ये है कि 10 से 12 अदद लकड़ी के कोयले इकट्ठे करें और इनको जला लें। जब कोयले अंगारे बन जाएं तो इन पर 1 चम्मच चीनी डाल दें। चीनी डालते ही धुआं निकलेगा। इस धुएं की धुनी रात को सोने से पहले ले लें। इंशाल्लाह सुबह तक सब ठीक हो जाएगा। दूसरे इलाज के लिए 1.5 कप पानी को बर्तन में डालकर चूल्हे पर रख दे। अब इसमें 1 बड़ा चम्मच लेमन ग्रास और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 1 चुटकी दालचीनी का पाउडर डालकर पका ले। जब पानी 1 कप बच जाए तो इसको उतार कर छान ले और इसमें 1 बड़ी चम्मच शहद और 1 छोटी चम्मच लेमन ग्रास डालकर दिन में 2 बार इस्तेमाल करे। सीने में जमी हुई बलगम, गले की खराश, सर दर्द, बुखार, नज़ला, खांसी इंशाल्लाह सब एक रात में ठीक हो जाएगा। ये इलाज छोटे बड़े सब के लिए बहुत ही मुफीद है। इसको एक बार लाजमी इस्तेमाल करें। नाजरीन, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। सेहत के मुतालिक मजीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।